दवाइयाँ शुरू करने के कुछ दिनों के बाद आपको सूखी खांसी आना, ये साइड इफेक्ट एस इनहिबिटर या एस रिसेप्टर ब्लॉकर ग्रुप की दवाइयाँ शुरू करने के बाद होता है। और ये दवाइयाँ हाई बीपी के मरीजों के साथ साथ हृदय के उन रोगियों को भी दी जाती हैं जिनको कभी हार्ट अटैक आ चुका होता है। एस इनहिबिटर ग्रुप में आती हैं रेमिप्रिल, कैप्टोप्रिल, एनालाप्रिल और प्रेंडोप्रिल, अर्थात जिन दवाइयों के अंत में प्रिल लगा है वो एस इनहिबिटर ग्रुप में आती हैं। एस इनहिबिटर ग्रुप की दवाइयाँ लगभग 10% लोगों में सूखी खांसी कर सकती हैं।